सफाई करनी है, ह्यूमिडिटी पावर बढ़ाना है, तो ये भगोनी में गर्म पानी लीजिए, छोटी भगोनी में। और ये जब पानी खौल जाए या गर्म हो जाए, एक चुटकी ये फिटकरी और सुहागा फुलाया हुआ है, फिटकरी को फुला लिया, उसको सुहागा को फुला कर पीस के रख लिया, बस एक चुटकी आप डाल दीजिए। और ये बस आप देखिए आपके पेट की सफाई कैसे होती है। खांसी भी नहीं होगी, सर्दी नहीं होगी, जुकाम नहीं होगा। ये आप सुबह खाली पेट पी लीजिए। फ्रिज की चीजें अवॉइड कीजिए, ठंडा कुछ भी नहीं खाना इस समय। कितना सारा काला, इसको छान के पी लेना है सुबह सुबह, गर्म कुनकुना गर्म गर्म। जैसे इस पानी की गंदगी साफ हुई, ऐसे ही अपने पेट की सफाई होगी, आंतों की सफाई हो जाएगी। कब्ज नहीं रहना चाहिए, मेन चीज ये है। कोरोना को हराना है तो कब्ज, मुंह पे मास्क लगाएं, हाथ धोते रहे और सोशल डिस्टेंसिंग रहे, घर पे रहे, सुरक्षित रहे। एक चुटकी हल्दी डाल दीजिए इसके अंदर, अगर दालचीनी हो तो और बेहतर है। एक चुटकी डालने बस। फिर देखिए आप, दालचीनी होती है तो वो बेड कोलेस्ट्रॉल भी निकाल देती है।